एक समय की बात है। एक छोटी सी तुनी पक्षी जंगल में रहती थी। उस जंगल में बहुत सारे पक्षी रहते थे, पर उस छोटी सी तुनी का अलग ही अंदाज था। वो हमेशा अपने नाचगान से दूसरे पक्षियों को हंसाती रहती थी। एक दिन बड़ी बादलों ने आकाश को छिपा लिया था और बूंदें गिरने लगी थी। तुनी को भी बारिश में नाचने का बड़ा शौक था। वो अकेली अकेली ऊंचे एक पेड़ के नीचे बैठी हुई थी और बारिश के मजे उठा रही थी। पर देर तक बारिश नहीं रुकी। तुनी को अपनी छतरियां ताक पर लेनी पड़ी, नहीं तो वो बीमार पड़ जाती। तुनी ने जब छतरियां ताक पर ली, तभी उसने एक अन्य पक्षी को अपने नीचे देखा। वो एक भौरा पक्षी था, जिसे तुनी कभी पहले नहीं देखी थी। तुनी ने